दी अज़ाने कभी यूरोप के कलीसाओं, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। दश्त तो दश्त हैं, सहरा भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। शान आंखों में न जचती थी जहां तारों की, कलमा पढ़ते थे हम छाँव में तलवारों की। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, देख क्या चीज है हम तोप से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल